Help me for 100K subscriber. Help me for 100K subscriber. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है टेक्निकल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों यहाँ पर मैं लेकर आ रहा हूँ ब्रदर का प्रिंटर। ब्रदर का MFC 2700 मॉडल का प्रिंटर है मेरे सामने। और इस प्रिंटर में यहाँ पर एक प्रॉब्लम है, यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर साउंड दे रहा है, ठीक है। और इसका प्रॉब्लम क्या है और इसका सोल्यूशन किस तरह से किया आता है, और वो जो साउंड आ रहा है यहाँ पर खड़खड़ का, वो साउंड कहाँ से निकलता है आपको मैं दिखाऊँगा। और उसका सोल्यूशन भी किस तरह से किया आता है मैं आपको यहाँ पर पूरी जानकारी आपको दूँगा दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों इसका जो सॉल्यूशन है आपको वीडियो में ज़रूर मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए ये रहा हमारा प्रिंटर, ठीक है। ये प्रिंटर है, ये MFC सीरीज का प्रिंटर है। MFC L2700D मॉडल का प्रिंटर है, 2700D मॉडल का प्रिंटर है। और इस प्रिंटर में यहाँ पर क्या प्रॉब्लम दिखा रहा है, ठीक है। तो मैं आपको बता दिया, यहाँ पर थोड़ा सा साउंड निकल रहा है। जब प्रिंटर रन होता है तो उस टाइम में यहाँ पर साउंड आता है, और इसका प्रिंट भी किस तरह का निकलता है मैं एक बार दिखूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसका जो टेस्ट होता है, प्रिंट यूजर सेटिंग को प्रिंट करता हूँ फर्स्ट में, और यहाँ पर किस तरह का यहाँ पर साउंड देता है। यहाँ पर देखिए सर, इस तरह से यहाँ पर साउंड दे रहा है, टक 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 का यहाँ पर इस तरह से साउंड आ रहा है। और प्रिंट यहाँ पर देखिए, ठीक है। यहाँ पर प्रिंट अच्छी तरह से दे रहा है, लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी यहाँ पर ब्लैक लाइन इस तरह से यहाँ पर लाइन्स आ रहा है, ये देखिए, ठीक है। प्रिंटर में आपको देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों इस तरह का साउंड जब आएगा तो यहाँ पर क्या प्रॉब्लम होता है और इसका सोल्यूशन क्या होता है, और कहाँ से हम सोल्यूशन करते हैं, कहाँ से सॉल्व करते हैं इसका, तो यहाँ पर आपको वीडियो मिल जाएगा। तो यहाँ पर फर्स्ट में तो दोस्तों हमको कार्ड्स ही देखना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों ये जिस तरह का साउंड है, और जब यहाँ पर इस तरह का लाइन आ रहा है तो इस तरह का लाइन यहाँ पर कार्ड से ही निकलता है, कार्ड से ही यहाँ पर आता है। तो यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो ये कार्ड को निकाल दिया। यहाँ पर थोड़ी सी मैं एक बार जो हमारा ग्लोव्स होता है, ग्लोव्स पहनता हूँ, क्योंकि नहीं तो यहाँ पर मेरा हाथ गंदा हो जाएगा, इसीलिए मैं यहाँ पर थोड़ी सी एक बार यहाँ पर ग्लोव्स को पहनता हूँ, ठीक है। इसको साइड कर देता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर पेपर में दिखा रहा है सिग्नल, तो इस सिग्नल के आधार पर हम काम करेंगे। तो यहाँ पर हमारा कार्डिज अच्छी तरह से मूव नहीं हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, हम यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर इसका जो कार्डिज का जो गियर है यहाँ पर अच्छी तरह से मूव नहीं हो रहा है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर इस तरह से जाता है, और फिर से यहाँ पर ये देखिए गियर का समस्या है। यहाँ पर जो गियर का प्रॉब्लम है उसमें यहाँ पर प्रॉब्लम है, ठीक है। तो इस कंडीशन में यहाँ पर गियर का प्रॉब्लम दिखाई दिया। तो इस कंडीशन में हो सकता है कि दोस्तों यहाँ पर जो डेवलपर गियर होता है, डेवलपिंग गियर, तो दोस्तों उस गियर में भी प्रॉब्लम हो सकता है, जहाँ पे हम यहाँ पर लगता है और कार्डिज को मूव करने में हेल्प करता है, कार्डिज को मूव करता है, ठीक है। यहाँ पर इस तरह से आ जाता है और इसको मूव करता है, ठीक है। तो उसमें दिक्कत भी हो सकता है कभी कभी। तो लेकिन अभी फ़िलहाल यहाँ पर इसी कार्डिज का गियर में यहाँ पर प्रॉब्लम दिख रहा है। तो यहाँ पर मैं आपको इसको दिखाता हूँ। ब्रदर का प्रिंटर में इस मॉडल का जितने भी प्रिंटर्स है, यहाँ पर इशू दिखा है कि दोस्तों यहाँ पर ये वाला जो गियर है ये ज़्यादा से टूट जाता है, ठीक है।
यहाँ पर एक लॉक लगा है। देखिए ये रहता है, ये है हमारा गियर। प्रॉब्लम इसी में है दोस्तों, ठीक है। ये गियर यहाँ पर इसका लॉक है, लेकिन ये लॉक यहाँ पर टूट चुका है, अंदर का लॉक, अंदर का। ये देखिए यहाँ पर इसका जो शेप है इसी तरह से यहाँ पर निर्माण किया जाता है ये उसका गियर का। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर वाइट कलर का यहाँ पर गियर का जो लग रहा है। तो दोस्तों ये गियर यहाँ पर ये स्लिप हो रहा है, ठीक है। ये गियर यहाँ पर इस तरह से मूव हो रहा है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर हमारा जब ये अच्छी तरह से वर्क करता है तो यहाँ पर सही प्रिंट निकल जाता है। जब मूव करता है तो सही प्रिंट निकलता है, नहीं करता है तो फिर इस तरह का ब्लैक लाइन्स आ जाता है। तो यहाँ पर इसको मूव करने के लिए, अच्छी तरह से मूव करने के लिए हमको इस गियर को रिप्लेस करना होगा। इस गियर को हम जब रिप्लेस करेंगे तो दोस्तों इस कंडीशन में यहाँ पर हमारा इस गियर को रिप्लेस करने के बाद हमारा प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर इसी गियर का यहाँ पर प्रॉब्लम मिला यहाँ पर, ठीक है। इसी गियर का प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर हम ये गियर तो यहाँ पर मार्केट में नहीं मिलता है, लेकिन जो पुराना कार्ड है उससे मैं निकाल कर यहाँ पर डालूँगा। तो दोस्तों यहाँ पर तो हम सिंपली यहाँ पर कार्ड बाई करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर सिंपली इस गियर को हम जब रिप्लेस करेंगे तो यहाँ पर हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। लेकिन मार्केट में ये नहीं मिलता है, ठीक है। तो इसलिए हमको जो ओल होता है कार्डिज उससे भी आप ढूंढ सकते हो, नहीं तो आपको ये जो कार्डिज है कार्डिज भी बाई कर सकते हो, ठीक। तो दोस्तों फिलहाल मैं अभी यहाँ पर ओल्ड कार्डिज का ये ढूंढता हूँ और यहाँ पर लगा देता हूँ। यहाँ पर किस तरह का यहाँ पर फिर से रिप्ले मिल जाता है हमको। तो दोस्तों यहाँ पर सेम कार्डिज मैंने ढूंढ कर लाया हूँ और ये ओल्ड कार्डिज है। इसका जो गियर है ये ठीक है, ठीक है। तो इस ठीक होने के बाद यहाँ पर इसको मैं निकाल कर रिप्लेस करता हूँ। देखिए इस गियर को मैंने निकाल दिया और ये जो सही है इस गियर को मैं यहाँ पर रिप्लेस करता हूँ, ठीक है। रिप्लेस कर दिया। रिप्लेस करने के बाद यहाँ पर ये लॉक है। ये देखिए इस लॉक को लगा दिया। लॉक लगाने के बाद यहाँ पर हमारा जो जितने भी गियर्स होता है सभी गियर्स को यहाँ पर मैं लगाता हूँ। देखिए
ये देखिए इस गियर को मैंने रिप्लेस कर दिया। रिप्लेस करने के बाद यहाँ पर फिर से एक बार टेस्ट करके दिखाता हूँ आपको। इसका रेस्पॉन्स किस तरह का रहता है, ठीक है। जो यहाँ पर साउंड दे रहा था वो साउंड देता ही कि नहीं देता, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर सिंपल सा प्रॉब्लम था जो यहाँ पर हम सॉल्व कर दिया, ठीक है। जो प्रॉब्लम था यहाँ पर सॉल्व हो चुका है। यहाँ पर कोई भी साउंड यहाँ पर नहीं दिया। तो यहाँ पर एक बार हम इस तरह का जो यूज़र सेटिंग का लिस्ट होता है इसको हम प्रिंट करते हैं। मेनू को दबाएंगे और प्लस को दबाएंगे। यहाँ पर प्लस को दबाने के बाद यहाँ पर हमको प्रिंट रिपोर्ट यहाँ पर मिल जाएगा। तो ओके करेंगे। अब यहाँ पर हम प्लस को फिर से दबाएंगे और यहाँ पर यूज़र सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर ओके करेंगे और यहाँ पर हम स्टार्ट कर देंगे। स्टार्ट कर दिए। ये देखिए यहाँ पर हमारा कोई आवाज़ नहीं आया। पहले जो आवाज़ था उस तरह कोई आवाज़ नहीं आया। और यहाँ पर इस पेपर में देखिए यहाँ पर इस तरह का लाइन आ रहा है। तो यहाँ पर हम देखते हैं यहाँ पर क्या होता है। ये देखिए यहाँ पर कोई लाइन्स नहीं है। यहाँ पर क्लियर प्रिंट हमारा दे चुका है इस प्रिंटर ने, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतने दोस्तों। हम फिर से नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। आज का जो प्रॉब्लम था यहाँ पर जो साउंड क्रिएट हो रहा था उस साउंड प्रॉब्लम को हम सॉल्व कर दिया, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतने। हम नेक्स्ट वीडियो फिर से मिलेंगे। जितने भी हमारा वीडियोस है सभी को लाइक करना और अपना दोस्त का साथ भी शेयर कर देना, ठीक है।